नमस्कार फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। आज मैं बनाने जाऊंगा चिकन करी, वो भी देसी स्टाइल में, पूरा विलेज स्टाइल, लकड़ी की चूल्हे में। आप लोग पूरा वीडियो को देखिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कमेंट्स कीजिए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाते हैं। तीन किलो चिकन के लिए 500 ग्राम तेल डाला। तेल गरम हो गया है। अब खड़ा मसाला, इसमें जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, इलायची, अब इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन करेंगे, तब तक भूनेंगे। देखिए प्याज हो गया है। अब इसमें अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, अब इसका कच्चापन चला गया है। अब इसमें डालेंगे मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। सब मिलाएंगे अच्छी तरह से। थोड़ा सा पानी डालेंगे। हाँ तो ठीक है। एवरेस्ट मसाला,
और चाइना सॉल्ट। देखो मसाला कितना कलरफुल हुआ है। क्या सबसे लास्ट है। मसाला तेल ऊपर आ गया है, मसाला हो गया। अब इसमें जाएगा चिकन। हाथ पकड़ दे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और टिक्की में घाटी दली टमाटर डालेंगे। इसमें जाएगा आलू। ये दीदी डाल दे। हाँ अल्प गरम करी पके दो नहीं उसमें डालेंगे पानी। हाँ पानी को गर्म करके डाला।
रेडी हो गया हमारा चिकन।